अभी हमारे साथ है 2025 मॉडल होंडा हाइनेक्स सीबी 350 DLX प्रो क्रोम जो है वो अपना मॉडल होने वाला है और इसकी एक शोरूम प्राइस 2,15,500 से जो है वो स्टार्ट हो जाता है। और फ्रंट लुक के बारे में बात किया जाए तो फुल्ली LED सेटअप में जो है वो यहाँ पे आपको लाइटिंग है वो सारा आप लोग चेकआउट कर सकते हो। फ्रंट में जो वो टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन यूज़ किया गया है पूरी, और फुल्ली क्रोम में जो है वो यहाँ पे आपको फ्रंट मडगार्ड यहाँ पे मिलने वाला है। डुअल चैनल ABS में अपना बाइक आ जाती है। 310 mm का फ्रंट डिस्क यहाँ पे आपको साइज़ मिलने वाला है। निसिन का कैल्पर मिल जाता है और 190:19 के यहाँ पे फ्रंट टायर का जो है वो प्रोफाइल मिल जाता है। ट्यूबलेस टायर होने वाला है। सो वीडियो कैसा लगा वो आप लोग को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।